हेलो फ्रेंड्स, किरण's टेक एंड टेस्ट में आपका स्वागत है। प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल। आइए फ्रेंड्स, आज हम बनाते हैं माइक्रोवेव में समोसे। माइक्रोवेव में समोसे बनाने के लिए हमने लिया है तकरीबन 200 ग्राम मैदा, स्वाद अनुसार कसूरी मेथी, नमक, अजवाइन। जो हम मैदा पहले तैयार कर लेंगे फ्रेंड्स, उसके बाद हम आलू की स्टफिंग तैयार करेंगे। पहले मैदे में स्वाद अनुसार नमक डाल लेंगे। इसकी आउटर लेयर के लिए जो हमने तैयार करना है, मैदे की लेयर जो होती है ऊपर, अजवाइन डाल लेंगे इसमें। और 2 बड़े चम्मच जो है वेजिटेबल ऑयल डाल लेंगे। उससे जो है इसकी बाहरी जो खोल होता है, इसका लेयर होती है, वो क्रिस्पी हो जाता है, बहुत अच्छा हो जाता है, सॉफ्ट हो जाता है खाने में। मैदा तैयार करके हम इसको रख लेंगे और 15 मिनट के लिए इसको हम रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। आलू की स्टफिंग तैयार करने के लिए हमने लिए हैं 5 मीडियम साइज़ के आलू, 1 कटा हुआ बारीक प्याज, उबले हुए काबुली चने। फ्रेंड्स, मटर तो हम हमेशा डालते हैं, काबुली चने बना डालकर इसमें ट्राई कीजिए, बहुत टेस्टी लगते हैं। हरा धनिया, अदरक, हरी मिर्च और वेजिटेबल ऑयल। मसाले जो हैं हम लेंगे, लाल मिर्च, धनिया पाउडर, गरम मसाला, आमचूर पाउडर, सब आधा आधा चम्मच लेंगे। कसूरी मेथी और जीरा। स्टफिंग, आलू की स्टफिंग तैयार करने के लिए हम जीरे का तड़का इसमें लगाएंगे। फ्रेंड्स, आलूओं को हाथ से तोड़कर हम तैयार कर लेंगे, चाकू से नहीं काटेंगे। इसको हम तोड़ कर तैयार करेंगे, ताकि हमने इसको ना तो बहुत बारीक पीसना है और ना ही बहुत मोटा रखना है। आलूओं को आप हाथ से या जिस तरह से मैं चम्मच से तोड़ रही हूँ, इस तरह से आप इनको तोड़ सकते हैं। फ्रेंड्स, माइक्रोवेव में समोसे बनाते हुए आपको डीप फ्राई करने की तरह तेल हमें नहीं चाहिए। हम इनको ऑयल जो है ब्रश करके लगाएंगे। और ये स्लिम फ्राई फीचर हम जो माइक्रोवेव का यूज़ करेंगे, उसमें आपको पता है कि ऑयल बहुत कम लगता है। सैमसंग में स्लिम फ्राई फीचर हो रहता है, और बाकी में भी आजकल सभी में माइक्रोवेव्स में ऑयल फ्री कुकिंग, जो ऑयल फ्री कुकिंग सभी में आ रही है। किसी में अलग नाम से हो सकती है, मेरे माइक्रोवेव में स्लिम फ्राई है। देखिए, आलूओं को मैंने तोड़ लिया है। बहुत इसको पीसे ना, नहीं, क्योंकि बहुत मैश किया हुआ मसाला भी अच्छा नहीं लगता है। अच्छे से इनको हाथ से तोड़ लें या चम्मच की सहायता से इनको मोटा मोटा तोड़ लें। एक पैन में थोड़ा 2 या 1.5 चम्मच तेल डालकर जीरे को क्रैकल कर लें। ऑयल इसमें ज़्यादा नहीं डालना है स्टफिंग में, क्योंकि हम कम से कम ऑयल जो है यूज़ करना चाहते हैं। बाकी सारे मसाले, धनिया, हरी मिर्च और लाल मिर्च, कसूरी मेथी, ये सब हम इसमें ऐड कर लेंगे। कसूरी मेथी का थोड़ा सा भुनने के बाद और भी स्वाद अच्छा हो जाता है। इसमें प्याज डालेंगे। प्याज को हमने बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, बस 1 मिनट के लिए आप इसको भून लीजिए, ताकि इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए। 1 मिनट से ज़्यादा नहीं भूनने की आवश्यकता है इसको हमें। कच्चापन जैसे ही इसका ख़त्म हो जाएगा, हम इसमें आलू मिक्स कर लेंगे। ऑयल आप चाहें तो फ्रेंड्स ज़्यादा डाल सकते हैं, लेकिन क्योंकि हम ऑयल ही अवॉइड करना चाहते हैं, इसीलिए हम माइक्रोवेव में समोसा बना रहे हैं। तो आप स्टफिंग बनाते हुए भी ऑयल ज़्यादा ना डालें। आलू इसमें मिक्स कर लेंगे। आलूओं को अच्छी तरह से मिक्स करना है, और इसी में हमने जो काबुली चने उबले हुए लिए हैं, वो भी इसमें डाल लेंगे। आलू 2 मिनट के लिए हम इनको सेक लेंगे। स्वाद अनुसार नमक डाल लेंगे। नमक कम या ज़्यादा आप जितना पसंद करते हो डाल सकते हैं। बहुत ज़्यादा ना डालें, क्योंकि जो हमने आलू समोसे के लिए मैदा जो तैयार किया है, उसका आउटर लेयर जो है, बाहरी कर परत उसकी हम जो तैयार कर रहे हैं, उसमें भी हमने नमक डाला है, नमक अजवाइन डाला है। देखिए, उबले हुए चने मिक्स कर लेंगे इसमें, और हरा धनिया, हरी मिर्च, अदरक, ये सब हम जो है एक साथ इसमें मिला लेंगे। ये हमारी स्टफिंग जो है तैयार हो चुकी है बिल्कुल। और हम मैदा देख लेते हैं।
मैदा भी हमारा तैयार हो गया और इसकी हमने 4 या 5 लोई जितनी भी तोड़ सकते हैं, इक्वल बराबर हिस्से में तोड़ लें। अगर हम 5 लोई इसकी बना रहे हैं तो 10 समोसे आपके बन जाएंगे। सरफेस को अच्छे से क्लीन कर लें और इसके ऊपर थोड़ा सा सूखा मैदा स्प्रिंकल करके एक बड़ी चपाती की तरह इसको बेल लें। गोल या ओवल कैसा भी बेल सकते हैं, क्योंकि हमने इसको सेमी सर्कल में आधे में बीच में से काट लेना है। तो आप इसको किसी भी तरह से बना सकते हैं। साइज़ आप अपने हिसाब से बना सकते हैं, बड़ा या छोटा। अगर आप बड़े समोसे बनाना चाहते हैं तो चपाती को उतना ही बड़ा बेल लें, और अगर छोटे बनाना चाहते हैं तो उसी हिसाब से बेल लीजिए। आप स्टफिंग में फ्रेंड्स पनीर भी डाल सकते हैं, अगर आप चाहें तो पनीर मटर वाले समोसे भी बना सकते हैं। आज मैं आपको काबुली चना बीच में डालकर जो बना रही हूँ समोसे वो दिखा रही हूँ। इसके ऊपर हल्के हल्का पानी की लेयर हमने लगानी है, जिस तरफ से हमने इसको मोड़ना है। जो इसकी बिल्कुल सीधी साइड है वहाँ पे हल्का सा उंगली से पानी लगा लेंगे और इसको इस तरह से मोड़ते हुए नीचे से दबा देंगे। कोन बना लेंगे, कोन तैयार कर लेंगे। जहाँ से हमने जोड़ इसका है उसको अच्छे से हाथ से दबाकर, जहाँ पानी लगाया है उसको दबाकर जोड़ देंगे अच्छे से, ताकि चिपका देंगे ताकि वो खुले ना। इसमें आलू की स्टफिंग डालेंगे फ्रेंड्स। अच्छे से स्टफिंग डाल लीजिए, थोड़ी ज़्यादा, तो जितने ज़्यादा इसमें स्टफिंग होगी उतना ही अच्छा लगेगा और साइज़ भी थोड़ा बड़ा अच्छा लगेगा समोसे का। नीचे की साइड जहाँ से जोड़ पड़ता है उसको चिपका लीजिए अच्छे से, चम्मच से या हाथ से दबाकर स्टफिंग जितनी आ सकती हो इतनी इसमें डाल लीजिए। और इसके जहाँ से अब हमने इसको जोड़ना है, चिपकाना है, वहाँ पर भी एक उंगली की सहायता से थोड़ा थोड़ा पानी इसमें लगा लेंगे ताकि ये खुले नहीं। और दोनों किनारों को बैक साइड से आप इसको ऐसे मोड़ देंगे तो और अच्छा जो है इसको बिठाने में मदद मिलती है, इससे फैलेगा नहीं समोसा। जब हम इसको खड़े करने की कोशिश करेंगे तो ये ठीक से बैठ जाएगा। प्लेट के ऊपर रखेंगे, यहाँ से हल्का सा इस तरह से दबा दीजिए ताकि समोसा जो है इस तरह से ट्रे के ऊपर रखा जाए। देखिए दबाकर इसको अच्छे से चिपका लेना है। आप देख सकते हैं समोसे का आकार जो है बिल्कुल बाजार जैसा बना है। क्रस्टी प्लेट के ऊपर आप ऑयल लगा लीजिए, ऑयल लगाना ज़रूरी है। फिर हम समोसे जो बनाकर इसके ऊपर रखेंगे, इन समोसों के ऊपर भी हम ब्रश के साथ ऑयल लगाएंगे। देखिए इस तरह से समोसे को इसके ऊपर बैठाना है। दूसरा समोसा भी हम इसी तरह से तैयार कर लेंगे। साइड पे इस साइड पानी लगाएंगे थोड़ा सा चिपकाने के लिए और इसको कोन बना लेंगे। जहाँ जोड़ है वहाँ से इसको हम अच्छे से दबाकर चिपका देंगे। देखिए कोन अच्छे से बन गया है। फिर से इसमें हम स्टफिंग डालेंगे। स्टफिंग में फ्रेंड्स मसाले आप अपने स्वाद अनुसार भी डाल सकते हैं, तीखा या हल्का जिस तरह का आप पसंद करें। नमक मिर्च तीखी पसंद करते हैं तो उसी हिसाब से डालें। जैसे लाल या हरी मिर्च हम डाल रहे हैं तो दोनों ठीक रेशो में डालें, न कम न ज़्यादा। अगर आपको ज़्यादा पसंद हो तो लाल या हरी कोई भी एक मिर्च जो है ज़्यादा डाल सकते हैं आप इसमें। किनारों को हम पानी से थोड़ा सा गीला करके चिपका देंगे। अच्छे से दबाते हुए हाथ से उंगलियों की सहायता से इसको दबाकर चिपका दें। ये दूसरा समोसा भी हमारा इसी तरह से तैयार हो गया है और इसको नीचे से हम हल्का सा इस तरह से दबाकर शेप दे देंगे बिठाने के लिए। तो सारे समोसे जो हम इसी तरह से तैयार कर लेंगे। एक बार में हम ट्रे में 4 समोसे रख देंगे, जैसे 6 भी रख सकते हैं आप। क्रस्टी प्लेट का साइज़ जो है काफ़ी अच्छा होता है। बाकी सारे समोसे भी इसी तरह से बेल के हम तैयार कर लेंगे। जो इसका ये चपाती सी हम मैदे की बना रहे हैं, इसको बहुत पतला ना करें, ठीक रखें थोड़ा सा।
बहुत पतली नहीं करनी है हमें। देखिए मैं आपको बार बार सारे जो एक एक करके सारे समोसे बनाकर दिखा रही हूँ, ताकि आपको अच्छे से आप देख सकें। और पीछे से जिस तरह से हम मोड़ते हैं इसको, और आगे से हम इसको दबाकर एक ना थोड़ा शेप ज़रूर दें, नहीं तो वो फैला हुआ रहेगा। जब हम उसके ऊपर रखेंगे तो वो चपटे हो जाएंगे। कोन जितना अच्छा आप जितना बड़ा बनाएंगे उतनी ज़्यादा स्टफिंग इसके अंदर भरी जाएगी। मटर या पनीर, आलू और ये काबुली चने, इन सारी स्टफिंग्स के साथ समोसा बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत ही टेस्टी लगता है। ट्रेडिशनली तो इसी स्टफिंग से बनाया जाता है। अभी आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा काजू या किशमिश भी डाल सकते हैं। अगर आप पनीर और मटर वाला समोसा बनाते हैं तो ज़रूर उसमें काजू और किशमिश डालें। आलू वाले में अगर आप नहीं चाहते हैं तो ना डालें, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन पनीर और मटर वाले जो समोसे बनाते हैं हम उसमें ज़रूर ड्राई फ्रूट डाल लेना चाहिए, वो काफ़ी अच्छा टेस्ट देते हैं। देखिए चारों समोसे मेरे तैयार हो गए हैं, मैंने 4 एक बार में तैयार किए हैं। हम इसको ऊपर से भी ऑयल लगाकर ब्रश के साथ माइक्रोवेव को स्लिम फ्राई मोड पर सेट करेंगे। और इसमें फर्स्ट नंबर पे फर्स्ट ऑप्शन है 1 बाई 1 पे हम सेट कर देंगे। स्लिम फ्राई बटन को दबाएंगे पहले और 1 बाई 1 पे हम इसको सेट करेंगे। ये 16 मिनट के लिए जो है ऑटो टाइमिंग इसका होता है, 16 मिनट के लिए। सुना दे। हाँ सुना दे अच्छा, प्लीज। बनाते हैं अभी। तो इस तरह से देखिए मैंने 2 बार में जो समोसे इसमें रख लिए हैं, पहले 4 समोसे, फिर उसके बाद बाकी के जो बचे थे वो भी रख लिए हैं। और 16-16 मिनट का टाइम जो लगेगा इनको तैयार करने में। बीच में 8 मिनट पे फ्रेंड्स ये बीप देता है, और 8 मिनट पे आप इसको निकाल कर इसकी साइड टर्न कर दें, ताकि एक साइड से सिक गया है और दूसरी साइड से भी इसको अच्छे से सिक जाए। देखिए बिल्कुल तैयार हो चुके हैं हमारे समोसे, गोल्डन कलर के एकदम से। खाने में इनका स्वाद भी बिल्कुल वैसा ही होगा जैसे फ्राइड का होता है। फ्रेंड्स प्लीज़ लाइक, शेयर, कमेंट एंड सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग।